हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और जैसा कि SJ Cam 6 लेजेंड की मेरी पुरानी वीडियो जिसमें मैंने माइक टेस्टिंग की वीडियो डाली थी एक दिन पहले, लेकिन उस वीडियो में वॉइस की रिकॉर्डिंग हुई है वो बहुत ही बेकार क्वालिटी की हुई है। उसमें समझ में बहुत कम आ रहा है। और उसके बाद से मैंने काफ़ी यूट्यूब पे सर्च किया कि मैं क्या कर सकता हूँ। इसके बाद मैंने ये फ़र अपने आप बनाया है ऊन का। और जैसा कि आप इसे देख सकते हैं, इसमें ऊन का ये फ़र मैंने कपड़े में यहाँ से अटैच कर दिया है। मैंने नहीं किया, मतलब मेरी मदर ने ये कर दिया है। और अब मैं इसको क्या करूँगा, ये माइक के ऊपर ये इसको हम लगा देंगे। तो इसकी मैं एक वीडियो अभी इसमें भी शेयर करूँगा। पहले जो हमने रिकॉर्ड करी है बिना इसके, सिर्फ माइक से, और एक वीडियो में इसके लगे होने के बाद शेयर करूँगा। जब ये लग गया है, हमने ट्रायल पे ये लगा के देखा और आवाज़ में नोटिसेबल अंतर आया, बहुत ही अच्छी रिकॉर्डिंग हुई। तो आप वीडियो देख सकते हैं। और अभी पता चल जाएगा कि यार 10,000 की चीज़ है, कुछ तो उसमें फ़र्क होना ही चाहिए। विंड नॉइस अभी तो 60 की स्पीड पे मैं गया हूँ, तो पता नहीं। 1 2 3 माइक टेस्टिंग 1 2 3। अभी शीशा खोलने और बंद करने में भी डिफरेंस रहता है, मुझे लग रहा है आवाज़ का। अभी मैं शीशा खोल दिया है मैंने, और अभी देखता हूँ साउंड कैसी आ रही है। शीशा खोलने के बाद साउंड किस तरह की आ रही है। 1 2 3 माइक टेस्टिंग 1 2 3। अब मैंने शीशा बंद कर दिया है और अभी आवाज में कुछ फर्क पड़ गया होगा, क्योंकि आवाज अंदर ही अंदर रह के गूंज रही है। और मुझे ऐसा लगता है कि अब मैं मेन रोड पे आ गया हूँ, तो यहाँ से थोड़ा स्पीड बढ़ाऊंगा और स्पीड में भी देख लेंगे किस तरह की साउंड दे रहा है माइक। नेक्स्ट कट से लेफ्ट ले लेंगे, सन सन की आवाज बंद हो जाए बस, तो बढ़िया हो जाएगा। अदरवाइज तो दिक्कत ही दिक्कत है रे बाबा, क्या करेंगे रे बाबा। बाकी ये थोड़ा मोटा हो गया है और मेरे मुंह पे टच हो रहा है, बट क्योंकि ये नरम कपड़ा है तो मुझे इतना फर्क नहीं पड़ रहा मुंह पे टच होने से। लेकिन टच तो हो रहा है भाई। इस कट तक तो फुल ट्रैफिक है यार, यहाँ से तो स्पीड में नहीं भगा पाएंगे, 40 से ऊपर नहीं जा पा रहे। 40 से ऊपर की स्पीड में जाना चाहता हूँ मैं। 60 की स्पीड में एक बार थोड़ी सी रिकॉर्ड हो जाती साउंड, तो इस पॉइंट से हो जाएगी। यहाँ पे खुला है, इधर से 60 के पास ले जाके थोड़ा सा बोलना होगा मुझे, क्योंकि मेनली 60 70 80 की स्पीड पे ही हम रिकॉर्ड करते हैं। और उतने में अभी 60 की स्पीड थी, अभी ट्रैफिक आ गया, मैं फिर से यहाँ पे करता हूँ 60 पे, और 60 70 की स्पीड चल रही है। और देखते हैं अभी कितना विंड ब्लास्ट रिकॉर्ड होता है इसमें। फिलहाल तो कुछ कह नहीं सकते, घर जाके पता चलेगा। अभी वापस ले लेते हैं और ये पता चलेगा क्या रिकॉर्डिंग में शोर शराबा है या कुछ फर्क पड़ा है। I tried so